आपके भी मोबाइल फ़ोन में साउंड बहुत कम आ रहा है या साउंड आ ही नहीं रहा है, तो उसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना है। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ऑन करना है। जब आप अपना मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ऑन कर लेते हैं, तो ऑन करने के बाद यहाँ पे देखिए, आपको थोड़ा-सा मैं बैक होकर के दिखाता हूँ। यहाँ पे आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे ढूँढ लेना है, जो कि वो ऑप्शन होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन होगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इस पे क्लिक कर दीजिएगा। आपके वॉइस में आपके में आवाज़ नहीं आ रहा है, तो सबसे पहले ऊपर से स्क्रॉल डाउन करके चेक करिएगा। आपका जो है कि साइलेंट मोड नहीं होना चाहिए। मैं शूटिंग कर रहा हूँ इसलिए इसको साइलेंट मोड कर रखा हूँ। आपको क्या करना है, यहाँ पे इस तरीके से रिंग मोड पे कर देना है। करने के बाद फिर क्या करना है, आपको यहाँ पे देख सकते हैं, आप यहाँ पे भी कर सकते थे, यहाँ पे भी इस पे कर सकते थे, ठीक है। अब आपको दूसरा ऑप्शन क्या करना है, इन सभी को फुल टू फुल कर लेना है। यहाँ पे मैं सबको फुल ही कर देता हूँ। इस तरीके से आपको भी फुल कर देना है। यहाँ पे मैंने फुल कर दिया है। करने के बाद अब आपको करना क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको एक ऑप्शन मिलता है डीएनडी का, ठीक है गाइस। तो करना क्या है ना, यहाँ पे डीएनडी पे क्लिक कर, तो यहाँ पे आपका अगर ये डू नॉट डिस्टर्ब अगर यहाँ पे जो ऑफ है, अगर आपका यहाँ पे ये ऑन किया हुआ होगा तो इसको बंद कर लीजिएगा। अगर यहाँ से आप बंद नहीं कर सकते हैं तो ऊपर से स्क्रॉल डाउन करिएगा। करने के बाद आपको यहाँ पे भी वो ऑप्शन मिल जाएगा, ऊपर में ही यहाँ पे ये ऑप्शन मिल जाता है डू नॉट डिस्टर्ब का, इसको आपको ऑफ करके रखना है। ये मेरा ऑफ है इसलिए वाइट दिख रहा है, नहीं तो ब्लू दिखता। अब ये हो गई सारी चीज़ें। अब करने के बाद फिर भी आपको वॉइस नहीं आता है, तो अब आपको क्या करना है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, ऊपर से स्क्रॉल डाउन करना है। करने के बाद यहाँ पे जो ये वाला ऑप्शन है ना, ये आई बटन का, इसी पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये जो पावर ऑफ है ना, मतलब स्विच ऑफ करने का, तो स्विच ऑफ कर दीजिएगा, फिर स्विच ऑफ खोल दीजिएगा। इस तरीके से आपके मोबाइल फ़ोन का जो वॉइस का प्रॉब्लम है सक्सेसफुली ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं यही बताने वाला था। वीडियो अच्छी लगी हो, इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।